हेलो दोस्तों, आज मैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ। नंबर 1, इंसान की कदकाठी सामान्यतः पिता पर जाती है, जबकि दिमागी क्षमता, भावनात्मक मजबूती और शरीर की बनावट माता पर जाती है। नंबर 2, हम पूरी रात भर में सोते हुए लगभग 40 बार करवटें बदलते हैं। नंबर 3, हम सबसे जल्दी फैसले तब लेते हैं जब हम वीडियो गेम खेल रहे होते हैं। नंबर 4, ना चाहते हुए आप जब झूठ बोलते हैं तब आपकी नाक गर्म हो जाती है। नंबर 5, चीखते समय व्यक्ति की दोनों आंखें खुली रहना असंभव है। उसी बात पे सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।